अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये हम आ गए थे अल राया के दी कैनवस पे। और अल राया आप वैसे भी बाहर से घूम सकते हैं, और आप खाना खाएं तो दी कैनवस का ज़रूर ट्राई करिएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ का सिटिंग एरिया भी काफ़ी खुला है, और यहाँ का एनवायरनमेंट भी काफ़ी मज़े का था, काफ़ी पीसफुल एनवायरनमेंट था बैठने के लिए। और यहाँ के खाने की भी बहुत मज़े की बात है। और यहाँ के क्रैकर्स इन्होंने स्टार्टर के तौर पे दिए थे। फिर हमने ना बटर चिकन मंगवाया था और टिक्का बोटी, मलाई टिक्का बोटी मंगवाई थी, जो कि बहुत मज़े की थी। और साथ में नान, गार्लिक नान थे, बहुत मज़े के खस्ता खस्ता नान थे। और ये हमें इन्होंने कॉम्प्लीमेंट के तौर पर इन्होंने हमें ये केक दिया था, जो कि बहुत मज़े का था। आप भी आइएगा और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बाय।